process for fabric manufacturing. In this section, we will discuss on about the introduction of non-woven, classification, production process, and their applications. So, first introduction part. So non-woven are known as engineered fabric. They are created with a view to target structure and properties by applying a set of scientific principles for a variety of applications. Non-woven are manufactured by high speed and low cost process as compared to the traditional woven and knitting technology. A large volume of material can be produced at a low cost by using non-woven technologies. So non-woven basically है क्या? इस ये वो fabric है होता है जो कि जो conventional technique से different technology का use करके हम उसको prepare करते हैं. Basically this is an engineered fabric because they are created with a view to target structure and property by applying a set of scientific principles. तो जैसा structure हमको चाहिए होता है उसके according हम non-woven को design कर सकते हैं. Basically ये limitations, कुछ limitations होते हैं woven and knitted technology में, जिसमें हम एक specific design को ही create कर सकते हैं. Otherwise जो इसके applications हैं, applications भी बहुत application है non-woven technology के, जो कि ट्रेडिशनल वुवेन और नीटेड टेक्नोलॉजी में नहीं मिलता है. और अकॉर्डिंग टू मी, अगर ये कहना गलत नहीं होगा कि जहाँ पर वुवेन और नीटेड फैब्रिक का एंड यूज खत्म होता है वहाँ से एक तरीके से नॉन वुवेन स्टार्ट होता है. सो इसको हम किसी भी फॉर्म में, किसी भी स्ट्रक्चर में या किसी भी डिजाइन के फॉर्म में इसको प्रिपेयर कर सकते हैं. So the manufacture principle of non-woven are manifested in a unique way based on a technologies of creation of textiles, papers and plastics. As a result, the structure and properties of non-woven resemble to the great extent to those of the three materials. अब जैसे फिगर में एक छोटा सा रिफ्लेक्ट हो रहा है कि non-woven कुछ उसी तरीके से बनाया जाता है जैसे कि हम पेपर टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं या फिर प्लास्टिक बनाने के लिए यूज़ करते हैं या फिर कुछ टेक्सटाइल मटेरियल्स को यूज़ करते हैं. सो कहीं ना कहीं कुछ प्रॉपर्टीज़ नॉन वुवेन की इन तीन मटेरियल को भी मैच करती है, जैसे लाइक टेक्सटाइल के प्रोडक्ट्स, पेपर और प्लास्टिक के फॉर्म में जो प्रॉपर्टीज होती है उसको कहीं ना कहीं इसको ये नॉन वुवेन मैच करता है. नाउ नेक्स्ट, डेफिनेशन ऑफ नॉन वुवेन. So different organizations are defined definitions according to in different forms. So as per ISO, that non-woven defined as manufactured sheet, web or butt of directionally or randomly oriented fibers bonded by friction and or cohesion and or adhesion, excluding papers and products which are woven, knitted, dufted, stitch bonded, incorporating binding yarns or filament, or felted by wet millings, whether or not additionally needled. So non-woven ka basic definition ISO ne ye define kiya hai ki wo fabric sheet, wo manufactured sheet jo ki फाइबर का जो ओरिएंटेशन होगा वो डायरेक्शनली और रैंडमली ओरिएंटेड हो सकता है, और उसकी जो बॉन्डिंग होगी, बॉन्डिंग मीन्स उसकी जो ज्वाइनिंग होगी, ज्वाइनिंग कैन बी परफॉर्म बाय द फ्रिक्शन, ज्वाइनिंग कैन बी परफॉर्म बाय द एक्शन और बाय द कोहेशन, एंड ज्वाइनिंग कैन बी परफॉर्म बाय द एडिशन. सो इसमें एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि excluding the paper and product which are woven, knitted, tufted, stitch bonded, incorporating binding yarns. So इसमें इस definition के according हम knitted structure को non-woven नहीं define कर सकते हैं, woven structure को नहीं किया जा सकता है, tufted structure को नहीं कर सकते हैं, कहीं पर अगर bonding, stitch bonding है तो उसको non-woven define नहीं करेंगे, कहीं पर अगर filament का use किया जा रहा है तो उसको non-woven नहीं define करते हैं, कहीं पर अगर नीडल का यूज किया जा रहा है या फिर स्टिचिंग है
तो उसको फिर नॉन ओवन डिफाइन नहीं करेंगे। सो नॉन ओवन केवल वही स्ट्रक्चर होगा जिसको हम सीट के फॉर्म में फाइबर की बॉन्डिंग की जाए, और बॉन्डिंग बाय द एक्शन ऑफ फ्रिक्शन, कोहेशन और एडिशन, इनके अकॉर्डिंग उसको हम नॉन ओवन डिफाइन करेंगे। सो द फाइबर मे बी यूज मे बी ऑफ नेचुरल और मैन मेड ओरिजिन, दे मे बी स्टेपल और कॉन्टिन्यूस फिलामेंट, और बी फॉर्म इन सीटू। सो अकॉर्डिंग टू ISO ये डिफाइन किया गया। सो एज पर ASTM द डेफिनेशन ऑफ नॉन ओवन इज अ टेक्सटाइल स्ट्रक्चर प्रोड्यूस बाय बॉन्डिंग और इंटरलॉकिंग ऑफ फाइबर्स और बोथ, ए कम्प्लाइज बाय मैकेनिकल, केमिकल, थर्मल और सॉल्वेंट मीन्स एंड कम्बिनेशन देयर ऑफ। सो ASTM ने नॉन ओवन को ऐसे डिफाइन किया है कि किसी भी तरीके से हम फाइबर की इंटरलॉकिंग कर दें बाय द एक्शन ऑफ मैकेनिकल, केमिकल, थर्मल और सॉल्वेंट। वहाँ पर हम केमिकल को यूज कर सकते हैं, वहाँ पर हम टेम्परेचर का यूज कर सकते हैं, वहाँ पर हम मैकेनिकल एक्शंस और पंचिंग के थ्रू उसको इंटरलॉक किया जा सकता है, या फिर इनके कॉम्बिनेशन से भी उसको अगर इंटरलॉक कर देते हैं तो उसको हम नॉन ओवन डिफाइन करेंगे। कॉम्बिनेशन मीन्स आइदर वी कैन गो फॉर फ्रॉम केमिकल और थर्मल एक साथ कर दिया, या फिर थर्मल और सॉल्वेंट ले लिया, तो इनके कॉम्बिनेशन से भी अगर हम फाइबर को ज्वाइन कर देते हैं, इंटरलॉक कर देते हैं, तो वो फिर नॉन ओवन स्ट्रक्चर डिफाइन हो जाएगा। तो फिर कुछ रिसेंट ईयर में कुछ नए ऑर्गेनाइजेशन डेवलप हुए हैं, जैसे द यूरोपियन डिस्पोजिबल एंड नॉन ओवन एसोसिएशन, तो इन्होंने जो ISO का डेफिनेशन है उसी को अडॉप्ट किया है। फिर अकॉर्डिंग टू इंडिया, द नॉर्थ अमेरिकन एसोसिएशन ऑफ द नॉन ओवन फैब्रिक इंडस्ट्री, दे डिफाइन नॉन ओवन फैब्रिक आर ब्रॉडली एज अ सीट ऑफ और वेव स्ट्रक्चर बॉन्डेड टूगेदर बाई entangling fiber or filaments mechanically, thermally or chemically. They are felt porous sheets that are made directly from separate fiber or from molten plastic or plastic films. So they are not made by weaving or knitting and do not require converting the fiber to the yarn. So, इसमें एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट और इन्होंने ऐड किया है कि किसी भी केस में हम फाइबर को यार्न में कन्वर्ट नहीं करेंगे। अगर वो यार्न में कन्वर्ट हो जाता है और वो फिर यार्न अगर यूज कर लेते हैं तो उसको फिर हम नॉन ओवन के डेफिनेशन से बाहर रख देते हैं। सो ओवरऑल पूरे डेफिनेशन के अकॉर्डिंग नॉन ओवन वो फैब्रिक होता है जिसमें हम फाइबर की इंटरलॉकिंग करते हैं बाय द एक्शन ऑफ टेम्परेचर, बाय द एक्शन ऑफ mechanical equipment, by the action of by the use of different chemicals and solvents, किसी भी तरीके से fibers को join कर देते हैं। Okay, now next classification. So different form में और different concept के basis पर non-oven को classify किया गया है। According to the method of production, wet bonded, dry bonded and spun bonded. According to the technology of raw material, staple fiber non-oven and filament fiber non-oven. According to the end use of material, durable, semi-durable and disposable. किसको हम लंबे समय के लिए यूज करते हैं, ड्यूरेबिलिटी के अकॉर्डिंग कुछ कुछ समय के लिए यूज होगा और कुछ तुरंत में उसको डिस्पोज के लिए यूज कर देते हैं। जस्ट लाइक टिश्यू पेपर्स होता है, सैनिटरी नैपकिन्स होते हैं, इस तरीके के जो प्रोडक्ट होंगे वो डिस्पोजेबल नॉन ओवन में कंसिडर किए जाएंगे। अकॉर्डिंग टू देयर प्रॉपर्टीज, फ्लेम रिटार्डेंट, वाटर रिपेलेंट, वाटर एब्जॉर्बेंट एक्सेट्रा। सो प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग नॉन ओवन को फर्दर क्लासीफाई करते हैं। सो दिस इज द बेसिक क्लासिफिकेशन ऑफ नॉन ओवन फैब्रिक्स। नाउ नेक्स्ट, फाइबर यूज। सो दे आर द डिफरेंट फाइबर्स which can be used for non-oven fabric manufacturing. So इसकी properties है, तो इस stage पे जो आप लोग की class है तो इसमें properties थोड़ा सा list important है। केवल आप यहाँ पर ये देखिएगा कि क्या fibers, कौन कौन से fibers normally non-ovens में use होते हैं। As per definition, सारे fibers हम use कर सकते हैं, natural fibers, man-made fibers, synthetic fibers, जितने भी आते हैं, just like पॉलीप्रोपिलीन, पॉलिस्टर, नायलॉन, कॉटन, सिल्क, तो जितने भी फाइबर्स हैं इसको हम नॉन ओवन टेक्नोलॉजी में यूज किया जा सकता है।
Now next, production process. That is how non-oven are created. So let us take the non-oven manufacturing technology that produces fiber-based non-oven generally consists of four basic non-oven process, namely fiber preparation process, wave formation process, wave bonding process and finishing process. So non-oven creation के लिए, fabric बनाने के लिए केवल यहाँ पर चार step का use करते हैं. पहला step होता है fiber preparation का. Next step is wave formation, then wave bonding, then finishing process. Next. So brief summary of non-oven process जो figure में दिखाया जा रहा है कि first stage is fiber preparation in case of natural fiber, polymer preparation in case of man-made fiber. उसके बाद next process आता है wave formation. दोनों के केस में natural और man-made के केस में next process होगा wave formation का. Wave formation के बाद dry wave formation दो तरीके से करते हैं, एक ड्राई ले एंड वेट ले. वेव फॉर्मेशन इन केस ऑफ मैनमेड फाइबर, स्पन बॉन्ड और मेल्ट बॉन्ड. देन आफ्टर लेइंग वेव बॉन्डिंग प्रोसेस. लेइंग का मतलब होता है, लेव का मीन्स लेयर फॉर्मेशन, कि एक के ऊपर एक किस तरीके से हम फाइबर की लेयरिंग करते हैं. देन लेयरिंग करने के बाद वेव बॉन्डिंग प्रोसेस. वेव बॉन्डिंग होता है उन लेयर्स को आपस में ज्वाइन करना. बॉन्डिंग तीन तरीके से की जा सकती है, मैकेनिकल प्रोसेस, केमिकल प्रोसेस और थर्मल प्रोसेस. देन उसके बाद इन सब की फिनिशिंग. फिनिशिंग अगेन दो तरीके से हो सकता है, एक मैकेनिकल एंड केमिकल प्रोसेस. नाउ नेक्स्ट, फाइबर प्रिपरेशन क्या है इसमें? फाइबर प्रिपरेशन और साथ ही में पॉलीमर प्रिपरेशन. नेक्स्ट स्लाइड. Now, fiber preparation process prepare fibers for wave formation process. It include fiber opening and mixing and fiber feeding to the carding machine. The most natural fibers used to produce non-oven are obtained directly in staple form from the nature, but man-made fiber are produced in filament form. Thus, man-made fibers are needed to be cut into staple fibers. So, fiber preparation में यहाँ पर केवल fiber को किस तरीके से हम arrange करते हैं वो देखा जाता है. और normally इसके लिए जो machine use होती है वो carding machine होती है, जैसा कि हम ring spinning के case में हमने देखा था. So, natural fiber हमको staple form में मिल जाता है, बट अगर मैनमेड फाइबर होता है तो मैनमेड फाइबर को कट करके, मैनमेड फिलामेंट को कट करके उसको स्टेपल में कन्वर्ट करते हैं. देन उसके बाद जो स्टेप्स हैं, दैट इज मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ फाइबर प्रिपरेशन इज ओपनिंग, क्लीनिंग, मिक्सिंग एंड ब्लेंडिंग. फाइबर की ओपनिंग करना, उसकी क्लीनिंग करना, उसको मिक्स करना एंड उसकी ब्लेंडिंग करना इफ रिक्वायर्ड. सो डिफरेंट ओपनिंग, मिक्सिंग, क्लीनिंग मशीन्स यहाँ पर हैं, जैसे कि बेल ओपनर और बेल प्लकर, कार्डिंग विलो, क्लीनिंग मशीन बोथ मोनो सिलेंडर एंड डाई सिलेंडर, ऑयलिंग सिस्टम. अगर हम वूल फाइबर यूज करते हैं तो उस केस में स्टैटिक चार्ज जनरेशन को अवॉइड करने के लिए ऑयलिंग की जाती है, तो ऑयलिंग सिस्टम मशीन भी का यूज कर सकते हैं, होता है. ब्लेंडिंग मशीन, यूनिमिक्स, यूनी ब्लेंड मिक्सर, इसको ब्लू रूम के केस में हमने स्टडी किया था कि कितने तरीके की ब्लेंडिंग मशीन होती है और कितने तरीके का मिक्सर होता है. एंड फाइन ओपनर एंड लाइन ओपनर्स. सो दीज आर द सम मशीन्स व्हिच आर यूज्ड फॉर ओपनिंग, क्लीनिंग, मिक्सिंग एंड ब्लेंडिंग ऑफ द फाइबर्स. नाउ मेन मशीन यहाँ पर कार्डिंग का यूज करते हैं नॉन ओवन के केस में, जिसमें हम फाइबर प्रिपरेशन के केस में. सो दिस प्रोसेस फॉलोज द इनिशियल ओपनिंग ऑफ रॉ मटेरियल. It is particularly important process because it is responsible for the separating. Still further, the tufts of the fibers fed into the machine and reducing them to the individual fiber state. The individualization of fibers allowed the removal of
the much of the impurities. Finally, the carding machine reduces the overall thickness of the material into the form of light wave. So, carding machine में main objective इसका है कि fiber को open करना. Fiber की opening करते हैं, fiber stubs को small fiber में, individual fiber में convert करते हैं, ताकि जो उसमें dirt particle है, impurities है, वो completely remove हो जाए. और fiber जो overall thickness है fibers का, उसको reduce कर होता है यहाँ पर. और साथ ही साथ जो वेव बनेगा, वेव को एक लाइट वेट फॉर्म में कन्वर्ट करना. बेसिक ऑपरेशन है कार्डिंग मशीन का सिंपल. जैसा कि हमने कार्ड में देखा था कि कार्ड क्लॉथ के बीच में फाइबर्स को फीड करेंगे और उसके टीथ के एक्शन से जैसे फ्लैट रिवॉल्व करेगा तो उसमें फाइबर दोनों टीथ के बीच में इंटेंगल हो जाएंगे और उसमें जो इंटेंगल फाइबर को फर्दर वो खींचता है और उस खींचने के बाद उस फाइबर को डिसइंटेंगल करता है. सो कार्डिंग इज कैरिड आउट बाय द पासिंग द इंटेंगल फाइबर बिटवीन द क्लोजली स्पेस्ड क्लॉथ सिस्टम. क्लॉथ सिस्टम मींस क्लॉथ सरफेस मींस कार्ड क्लॉथ मींस जो जो स्पाइक्स होती है उसको क्लॉथ भी डिफाइन करते हैं. दैट इज मेटल टीथ. The surface move at a relative speed to each other and the fiber get entangled. The distance between two surfaces decide the degree of opening and cleaning. The action of carding carried out between the cloth surface is known as carding action. इन दोनों के बीच में जो एक्शन होता है उसको कार्डिंग एक्शन डिफाइन करते हैं. दैट इज द ओपनिंग ऑफ फाइबर्स. सो द कार्डिंग एक्शन इज कैरिड आउट बाय ऑन द मशीन नोन एज कार्ड. दे आर मेनली टू टाइप्स. That is roller and clearer card used for medium and long staple fiber and revolving flat used for short staple fibers. Next. Now fiber preparation में यही main होता है कि किस तरीके से हम fiber को open करके उसको हमने पहले फिर wave के form में convert कर दिया. एक sheet आती है उसकी जो पहला है कि wave को convert करना. जैसा अगर याद होगा आप लोगों की जो sliver कार्ड से निकलता था उस केस में वो स्लाइवर की जो थिकनेस रहती थी वो काफी कम है, जो विड्थ होगा वो काफी कम रहता है. लेकिन जो वेब बनाएंगे तो वेब का जो विड्थ है वो काफी उसका ज्यादा रहता है. दैट मींस अप्रोक्स से जो रेंज रहता है वेब का 1.5 टू 2 मीटर और 2.5 मीटर 3 मीटर तक वो उसका रेंज रहता है. अब फाइबर प्रिपरेशन के बाद वेब कैसे बनाएंगे, तो वेब बनाने के लिए तीन टेक्निक का यूज करते हैं. फर्स्ट इज ड्राई लेट प्रोसेस, सेकेंड इज वेट लेट प्रोसेस एंड थर्ड इज पॉलीमर लेट प्रोसेस. ड्राई लेट प्रोसेस में फिर लेयरिंग किस किस तरीके से हो सकती है फाइबर की. एक तो फाइबर पैरेलल अरेंज हो सकता है, दैट इज पैरेलल लेट. क्रॉस फॉर्म में अरेंज हो सकता है, क्रॉस लेट. या दोनों के कॉम्बिनेशन हो सकते हैं पैरेलल और क्रॉस के, तो उसको कंपोजिट वेव्स डिफाइन करते हैं. एंड फिर लास्ट इज रैंडम लेस, रैंडम लेइंग प्रोसेस और रैंडम एयर लेट वेव. वेट लेइंग में नॉर्मल केवल वेट प्रोसेस है, उसमें कोई फर्दर उसका क्लासिफिकेशन नहीं है. पॉलीमर लेइंग में फर्स्ट जो लेयरिंग प्रोसेस है स्पन बॉन्डेड देन वेल्ड ब्लॉन. स्पन बॉन्ड को फिर मैकेनिकल बॉन्डिंग के थ्रू बॉन्डिंग कर सकते हैं और थर्मल बॉन्डिंग किया जा सकता है. फिर ड्राई लेट प्रोसेस में अगर देखेंगे तो वेब बनाने के बाद उसकी जो बॉन्डिंग होगी वो केमिकल बॉन्डिंग होगी, मैकेनिकल बॉन्डिंग होगी या फिर थर्मल बॉन्डिंग होगी. केमिकल बॉन्डिंग को फिर तीन पार्ट में क्लासीफाई किया है, वेट एडेसिव, ड्राई एडेसिव एंड फाइबर एडेसिव. मैकेनिकल बॉन्डिंग में नीडल पंचिंग और हाइड्रो इंटेंगलमेंट. तो इसमें बहुत डिटेल में नहीं जाना है अपने को, केवल एक प्रोसेस हम ले सकते हैं मैकेनिकल बॉन्डिंग पे या फिर केमिकल बॉन्डिंग पे, बाकी लेयरिंग प्रोसेस है. नाउ नेक्स्ट, किस तरीके से वेब बनता है, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है वेब फॉर्मेशन का. नेक्स्ट, वेब लेइंग मशीन. मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ लेयरिंग इज टू इंक्रीज द वेब मास. एक के ऊपर जैसे लेयर इंक्रीज करता चला जाएगा तो वेब मास इंक्रीज होगा. इंक्रीजिंग द वेब विड्थ, उसकी चौड़ाई को बढ़ाना. डिटरमाइनिंग द वेब स्ट्रेंथ इन द लेंथ वाइज एंड क्रॉस वाइज डायरेक्शन एंड टू इम्प्रूव द एंड प्रोडक्ट क्वालिटी. सो दीज आर द
some task of wave laying machine. Next, orientation of fiber. अब जो लेयरिंग होती है, लेयरिंग और ओरिएंटेशन मींस अरेंजमेंट ऑफ फाइबर, फाइबर को किस किस तरीके से अरेंज कर सकते हैं नॉन ओवन के केस में, वो तीन तरीके से होता है, पैरेलल लेट, क्रॉस लेट और रैंडम लेट. पैरेलल लेट के केस में सारे फाइबर्स लेंथ वाइज अरेंज होंगे, जैसा ए फिगर में शो हो रहा है, सारे फाइबर्स लेंथ वाइज हैं. बी फिगर में क्रॉस लेइंग प्रोसेस, सारे फाइबर्स को क्रॉस लेइंग में अरेंज किया जाता है क्रिस क्रॉस फॉर्म में. एंड रैंडम लेइंग प्रोसेस में इसको एक अनसिस्टमेटिक फॉर्म में फाइबर को अरेंज करते हैं, कोई यूनिफॉर्म डायरेक्शन नहीं होता है, अनयूनिफॉर्म के फॉर्म में फाइबर को अरेंज किया जाता है. देन नेक्स्ट पैरेलल लेट प्रोसेस. इन पैरेलल लेट वेव द फाइबर आर लेट इन द लेंथ वाइज ओरिएंटेशन. दिस इम्प्लाइज दैट दिस टाइप ऑफ वेव हैज ग्रेटर स्ट्रेंथ इन द लेंथ वाइज डायरेक्शन देन द ट्रांसवर्स डायरेक्शन. जो पैरेलल लेट फॉर्म में जो हम वेव अरेंज करेंगे उसमें ये देखा गया है कि जो स्ट्रेंथ रहती है मटेरियल की वो सुपीरियर रहती है इन कंपेरिजन टू ट्रांसवर्स डायरेक्शन. सो अकॉर्डिंग टू डिमांड ऑफ द मास एंड द फाइबर टाइप द पैरेलल लेट वेव परमिट द रिपीटेशन ऑफ द फाइबर्स वेव. फाइबर्स एक के ऊपर एक के ऊपर लेयर लगते हैं. द नंबर ऑफ लेयर्स इन द वेब डिसाइड द नंबर ऑफ कार्ड रिक्वायर्ड. अब इसमें एक थोड़ा सा ये डिमेरिट है इस प्रोसेस का कि एक तो पावर कंजम्पशन ज़्यादा है, स्पेस कंजम्पशन थोड़ा सा ज़्यादा होता है. रीजन क्या है, क्योंकि जितना लेयर बनाएंगे हम पैरेलल लेट प्रोसेस में, उस केस में हमको उतने नंबर ऑफ कार्ड चाहिए, मीन्स उतना नंबर ऑफ कार्ड मशीन का यूज़ करते हैं. जैसे फिगर में रिफ्लेक्ट हो रहा है कि प्रिंसिपल ऑफ ड्राई लेट प्रोसेस क्या है, येलो एक सरफेस, देन ग्रीन, देन से पिंक, ब्लू और ऑरेंज, इस तरीके से. तो अगर फाइव लेयर बनाना है तो अपने को फाइव कार्डिंग मशीन का यूज करना पड़ेगा. तो इस तरीके से सरफेस के ऊपर एक एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर सरफेस हम फाइबर का क्रिएट करते हैं. नाउ क्रॉस लिंक प्रोसेस में क्या होता है, यहाँ पर एक क्रॉस लैपर का यूज किया जाता है. नेक्स्ट स्लाइड. क्रॉस लेट वेव आर जनरली मेड बाय क्रॉस लैपर which takes the wave from the card to the specific rate. The cross-laid wave is laid in several layers with an oscillating carriage on a takeoff belt by means of conveyor belt arrangement. Here, the takeoff belt moves at the right angle to the carriage discretion. So the cross-laid wave has major two purposes. ऑप्टेन बट मीन्स वेव. इससे कंफ्यूज मत होना आप लोग कि बट का यूज क्या हो रहा है. बट का मतलब ही वेव होता है. दो टू ऑप्टेन बट विथ हायर बेसिक वेट देन दैट ऑफ कार्ड वेव. टू ऑप्टेन बट विथ हायर विथ देन दैट ऑफ कार्ड विथ वेव. एंड टू ऑप्टेन बट विथ फाइबर प्रिफरेंशियल ओरिएंटेड अलोंग द ट्रांसवर्स डायरेक्शन ऑफ इट. एंड टू ऑप्टेन बट विथ लेयर्ड स्ट्रक्चर. तो इसका ऑब्जेक्टिव है लेयरिंग का. एक मेरिट भी है इसका कि एक हायर वेट हम इस पे ले सकते हैं और साथ ही साथ जो विथ रहेगी इसकी विथ भी ज़्यादा ले सकते हैं एज कंपेरिजन टू कार्ड वेब सिस्टम. क्योंकि कार्ड में जितना कार्ड का डायमेंशन होगा उसी के अकॉर्डिंग वेब फॉर्म होगा. सो इस केस में क्रॉस लिंक प्रोसेस में जो विथ रहती है उसको हम चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट. नाउ नेक्स्ट स्लाइड. कार्ड लेग में होता क्या है, किस तरीके से लेयर बनेगा. जैसे फाइबर मटेरियल इनपुट है, जो फाइबरस वेव है वो इनपुट के फॉर्म में शो हो रहा है. इस पर कन्वेयर बेल्ट लगे रहते हैं. द फर्स्ट इज फीड कन्वेयर, देन अपर कन्वेयर, लोअर कन्वेयर बेल्ट, देन डिलीवरी कन्वेयर बेल्ट, देन लास्ट इज वेव फॉर्मेशन. जैसे फाइबर्स वेव इंटर करता है, इट इंटर ऑन टू द फीड कन्वेयर. फीड कन्वेयर से ये ट्रांसफर होगा अपर कन्वेयर पे, अपर टू लोअर कन्वेयर एंड फॉलोड बाय डिलीवरी कन्वेयर बेल्ट, एंड आउटकम वेव के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है. इसमें लेयर बनता है.
जैसे कार्ड के केस में डिफरेंट लेयर के लिए डिफरेंट मशीन का यूज किया था, इसमें सिंगल मशीन पे हम लेयर बना सकते हैं। जस्ट लाइक आप एज्यूम करोगे जैसे फैब्रिक है, एक फैब्रिक को अगर हमको फोल्ड करना है तो फोल्ड करने के लिए एक पहले हम क्लॉकवाइज जाए या फिर उसके बाद एंटी क्लॉक क्लॉक एंटी क्लॉक करके एक ही फैब्रिक को एक के ऊपर एक के ऊपर एक लेयर का फॉर्मेशन कर दिया जाता है। तो वही कॉन्सेप्ट फिर लेयर मशीन में यूज करते हैं। नेक्स्ट रैंडम लेट और इसी को एयर लेट प्रिंसिपल भी बोला जाता है कि एयर के फ्लो से ब्लोन ऑफ बाय द ब्लोइंग ऑफ एयर फाइबर आर डिपॉजिटेड ऑन द फाइबर आर फॉर्म इनटू द लेयर फॉर्म। सो रैंडम फाइबर्स ओरिएंटेशन इन द वेब इज अचीव बाय इनकॉर्पोरेटिंग रैंडमाइजिंग रोल्स इन द कार्ड। Random rolls are generally located between main cylinder and offer. The configuration, diameter and position of the randomizing rolls are different for the different manufacturers. So, इसमें क्या है कि जैसे important parts क्या है इसके? First is pre-opened fibers, that is web. Second, feed roller used for opening and mixing. Second is feed roller used for feeding. Third, main cylinder used for opening and mixing. Fourth is air blower. Fifth, suction. Sixth is conveyor belt. And seventh is air led web. Normally fiber ki feeding karenge feed roller se, wo transfer hoga मेन सिलेंडर पे, मेन सिलेंडर में फाइबर की ओपनिंग होगी और मिक्सिंग होगी और फिर उसके बाद नेक्स्ट जो स्टेप है वो एयर ब्लोअर लगा रहता है वहाँ पे, जो अराउंड वेलोसिटी 140 मीटर पर सेकंड के हिसाब से एयर फ्लो कराते ब्लो कराते उसमें और फाइबर एक रैंडम फॉर्म में सर्फ डिपोजिशन सेक्टर पे जाकर डिपोजिट हो जाता है। तो एक के ऊपर एक लेयर बन जाता है और फिर फाइनली उसको हम वेब के फॉर्म में विड्रॉ कर लेते हैं। नेक्स्ट सेम कॉन्सेप्ट है जैसा कि एयरलेट और रैंडमलेट एक ही है। तो इसमें क्या है कि जैसे नीचे आपको सरफेस दिख रहा है, यहाँ पर कन्वेयर बेल्ट है जो पिंक फॉर्म में फाइबर रिफ्लेक्ट हो रहा है, दो ड्रम लगे हुए हैं परफोरेटेड ड्रम, ऊपर से एयर का एयर ब्लोइंग हो रही है और जैसे फाइबर ओपन हुआ फाइबर को एयर के थ्रू सरफेस पे डिपॉजिट कर लिया और फिर फर्दर उसको बॉन्डिंग सेक्शन में ट्रांसफर कर देते हैं। सो एयर लेट प्रोसेस नॉन ओवन फॉर्मिंग प्रोसेस इन विच द वेव ऑफ फाइबर इज प्रोड्यूस्ड बाय द डिस्पर्सन ऑफ फाइबर्स रेंजिंग फ्रॉम 1 to 4 millimeter। इनिशियली द फाइबर आर डिस्पर्स इन टू द फास्ट मूविंग एयर स्ट्रीम and then transferred toward the moving belt or perforated drum under the pressure of vacuum. Finally, the fiber condenses on the surface of moving belt or drum in order to create web. Now, wet link process. In this process, the fiber to be utilized are bonded with the water to form वाटर फाइबर सरलिंग। इस प्रोसेस में वाटर और फाइबर को दोनों को एक साथ मिक्स कर दिया जाता है और फिर उसको सरली के फॉर्म में सरफेस के ऊपर उसको स्प्रेड कर देते हैं। देन द सरली इज डिपॉजिटेड ऑन द फॉर्मिंग बेल्ट। फाइनली द एक्सेस वाटर इज रिमूव फ्रॉम द fiber to produce uniform sheet. With due course of further processing, sheet are bonded and dried. It is modified version of paper making process. जैसा paper बनाते हैं उस तरीके का process wet link process में use किया जाता है non-oven के case में. So it is used to produce structure with textile fiber fabrics primarily flexibility and strength. तो जैसा इसमें figure में है कि वाटर सप्लाई वाटर प्लस फाइबर दोनों को लिया, एक हॉपर में फीड किया, हॉपर में फीड करने के बाद उसको फॉर्मिंग बेल्ट पे स्प्रेड कर दिया और फिर उसको ड्राई करके बॉन्डिंग के लिए ट्रांसफर कर देते हैं। सो दिस प्रोसेस ऑफर हाई प्रोडक्शन रेट अप टू 1000 मीटर पर मिनट
or any natural or synthetic fiber can be used. Just cotton linter, manimal hemp, cellulose, staple fibers are frequently used fiber in the wet laying process. Now next, spunlet. Spunlet mostly iska use karte hain synthetic fiber ke case mein. जैसा मैनमेड फाइबर का बेसिक प्रिंसिपल है कि फाइबर को मोल्ड करना, एक्सक्लूड करना फिलामेंट के फॉर्म में और फिर उसको ड्राई करना, तो वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर यूज किया जाता है. दिस पर्टिकुलर प्रोसीजर विच इज ऑल्सो कॉल्ड स्पन बॉन्डेड वेब टेक्निक इज कैरिड आउट इन टू स्टेजेस. दैट इज फर्स्ट इज मेल्टिंग ऑफ पॉलीमर ग्रेन्युअल्स एंड एक्सट्रूजन ऑफ मोल्टेन पॉलीमर वाया एक्सट्रूजन टेक्निक फॉर जनरेशन ऑफ पॉलीमर स्टर्न. Subsequently, strands are drawn by cold or hot drawing to get continuous fiber, and deposition of the resultant continuous fibers on a conveyor in order to obtain uniform web. The new non-woven fabric produced by these techniques offer great strength and less flexibility. So, main ये इसका प्रिंसिपल है कि जो पॉलीमर ग्रेन्युल्स होता है उसको मेल्ट करते हैं, एक्सट्रूड करते हैं फिलामेंट के फॉर्म में, उसको कट करके उसको फिर उसकी फिलामेंट को कूल कर दिया, और कूल करने के बाद उसकी कटिंग कर देते हैं. कटिंग करने के बाद उसको कन्वेयर सिस्टम पे स्प्रेड कर देते हैं. सो ओके, नेक्स्ट साइज स्पनलेट वेब. ये फिगर आ रहा है ना? हाँ सर. हाँ ठीक है. सो इसमें क्या किया है कि पॉलीमर को लिया, उसको टेम्परेचर के थ्रू मेल्ट किया. मेल्ट करने के बाद एक्सट्रूजन फिलामेंट के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं एक्सट्रूडर के थ्रू. देन उसको फिर कट करके स्मॉल फाइबर में लेइंग सरफेस पे डिपॉजिट कर देते हैं. मेल्ट ब्लोन में नॉर्मली क्या होता है कि इसमें फाइबर, जब हम माइक्रो फाइबर अपने को बनाना होता है तो उस केस में मेल्ट ब्लोन टेक्निक का यूज किया जाता है. सेम कॉन्सेप्ट है, एक्सट्रूडर, पॉलीमर फीडिंग, फिर डाई सेक्शन है. डाई सेक्शन में स्पिन रेट के थ्रू हाई प्रेशर से जो लिक्विड मोल्टेन पॉलीमर्स रहते हैं उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं और उसको फिर कलेक्टर पे डिपॉजिट कर दिया जाता है. डेड बॉन्डिंग टेक्निक. नेक्स्ट सर. हाँ नेक्स्ट बॉन्डिंग टेक्निक, केमिकल बॉन्डिंग. यस सर. केमिकल बॉन्डिंग में नॉर्मली सब केमिकल्स का यूज करते हैं. जो केमिकल बॉन्डिंग इज अदरवाइज कॉल्ड टू बी एडिशन बॉन्डिंग ऑल्सो. सो दिस टाइप ऑफ बॉन्डिंग इन्वॉल्व पाउडर एडिसिव, फोम एडिसिव, ऑर्गेनिक सोल्यूशन, पॉलीमर एंड को पॉलीमर बेस बाइंडर सच एज स्टायरीन बीटाडीन एंड विनाइल एसिटेट. सो इस तरीके के जो ये केमिकल्स कुछ हैं वो केमिकल बॉन्डिंग के लिए यूज करते हैं. बॉन्डिंग में जो अब जैसे लेयर बनाया है हमने, उन लेयर्स को आपस में किस तरीके से बॉन्ड करेंगे ताकि वो फर्दर फिर एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग उसमें सेपरेशन ना आए. सो उसके लिए केमिकल के थ्रू बॉन्डिंग किया जा सकता है. जैसा फिगर में रिफ्लेक्ट हो रहा है कि वेब एंटर किया, ऊपर परफोरेटेड ड्रम लगा हुआ है, नीचे केमिकल्स हैं और उस केमिकल्स के थ्रू वो केमिकल्स उसमें फाइबर्स के बीच में एंटर करेंगे और एक एक फाइबर दूसरे फाइबर्स को स्टिक कर लेगा. वो आपस में वो फिर चिपक जाते हैं. देन उसको उसकी ड्राई कर दिया जाता है, ड्राइंग हो जाती है. ड्राइंग होने के बाद उसको वाइंड अप सेक्शन में भेज दिया जाता है, वाइंडिंग हो जाएगी. सो ये कुछ फिगर्स हैं जो कि केमिकल, नेक्स्ट स्लाइड, केमिकल बॉन्डिंग टेक्निक के लिए यूज किए जाते हैं. जैसे सेचुरेशन बॉन्डिंग, फोम बॉन्डिंग, प्रिंटिंग बॉन्डिंग एंड स्प्रे बॉन्डिंग. नेक्स्ट मैकेनिकल बॉन्डिंग में निडिल पंचिंग के थ्रू, और इस प्रोसेस में निडिल पंचिंग प्रोसेस जो इम्पोर्टेंट प्रोसेस है और जिसका बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज में इसका यूज करते हैं. इसमें needle punching is a non-woven process by which the fiber are mechanically entangled to produce a non-woven fabric by repeated penetration of barbed needles through a dry fiber web. The machine which accomplishes this process is known as needle loom. इसमें क्या है कि
निडिल पंचिंग सिस्टम में निडिल के पंचिंग से फाइबर को आपस में ज्वाइंट किया जाता है। नेक्स्ट स्लाइड। वर्किंग क्या है मशीन की कि जैसे फीड रोलर लगे हैं इसमें दो, यहाँ से वेब एंटर करेगा, फिर एक स्ट्रिपर प्लेट है और जो बेड प्लेट है लोअर बेड प्लेट एंड अपर साइड में एक स्ट्रिपर प्लेट लगा हुआ है और ये परफोरेटेड प्लेट रहते हैं। फाइबर इन दोनों के बीच से फाइबर वेब एंटर करता है और ऊपर जो है ये निडिल बेड निडिल बोर्ड लगा हुआ है जिसमें डिफरेंट निडिल्स लगे हैं। अब ये इसका जो मूवमेंट है ये अपवर्ड और डाउनवर्ड का मूवमेंट होता है। अब जैसे ये मूवमेंट अपवर्ड डाउनवर्ड होता है तो फाइबर्स आपस में फिर एक इंटेंगल्ड हो जाते हैं, फाइबर ज्वाइन हो जाता है और ज्वाइन होने के बाद फिर वो फैब्रिक के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और उसको फिर डिलीवरी रोलर के थ्रू हम ले लेते हैं। द फाइबरस वेब विच इज अनबॉन्डेड एंड देयर फॉर थिक एंड वॉल्यूमिनस इज टू बी फेड टू द मशीन बाई ए पेयर ऑफ फीड रोलर। It is then goes to the working zone of the machine and pass in between a pair of perforated bed. The needle are arranged in a needle board with in widthwise rows and the needle board is mounted on the beam which is given up and down reciprocating motion by the means of a eccentric crank, and in the down stroke mode the needle descend through the perforation of the top bed and through the web and through the perforation of the bottom bed plate. During the upstroke, the bulb needles will drawn upward and the bed plate stripe the web off the needle. As a result, the fibers are mechanically interlocked and thereby providing the mechanical strength. Next, hydro entanglement process. This hydro entanglement may वाटर प्रेशर के थ्रू फाइबर को फाइबर की इंटरलॉकिंग की जाती है। सो हाइड्रो एंटेंगलमेंट स्पन लेसिंग हाइड्रो एंटेंगलमेंट एंड वाटर जेट नीडलिंग आर द सिनोनिम्स। सो द मशीन विच एकम्प्लाइज दिस इज नोन एज हाइड्रो एंटेंगलमेंट और स्पनलेस मशीन। नेक्स्ट वर्किंग। A series of multi-high pressure columnar water jet is produced by pumping water through a series of fine nozzle in a jet stream clamped into the injector. The high velocity water jet are directed to the unbonded web which is supported on a moving perforated conveyor. The conveyor may have a flatbed surface or cylinder surface. The enlargement entanglement among the fiber is introduced by the combined effect of the incident water jet and turbulent water created in the web which intervenes the neighboring fibers. The conveyor sleeves is being permeable, enable most of the de-energized water to be drawn into the vacuum box for the recycle and reuse. So drive वेब एंटर करेगा, नीचे इंटेंगलिंग सरफेस है, ऊपर से वाटर जेट उसमें एंटर करता है हाई स्पीड में और फिर वो फाइबर्स को एक साथ इंटरलॉक कर देते हैं। नेक्स्ट थर्मल बॉन्डिंग। यस सर। सो थर्मल बॉन्डिंग में फाइबर्स को वेब को टेम्परेचर के हेल्प से उसकी बॉन्डिंग की जाती है। नॉर्मली इसमें होता क्या है कि पहली जो उसकी हीटिंग रहती है फाइबर के क्रिस्टलाइन रीजन को हीट करते हैं, मींस उसके जो मेल्टिंग टेम्परेचर है वहाँ तक उसको हीट करेंगे ताकि वो फाइबर मेल्ट करके आपस में एक साथ ज्वाइन हो जाए। सो दिस इज द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ थर्मल बॉन्डिंग, हीटिंग द वेब टू द पार्शियल मेल्ट टू द क्रिस्टलाइन रीजन। देन द रिपीटेशन ऑफ न्यूली रिलीज चेन सेगमेंट अक्रॉस द फाइबर इंटरफेस एंड सब्सिक्वेंट कूलिंग ऑफ द वेब टू रीसॉलिडिफाई इट एंड टू ट्रैप द चेन सेगमेंट that diffuse across the fibers interface. Next yes sir. इसके बाद next जो एक figure आ रहा होगा उसमें। हाँ sir, हाँ sir. ठीक है। हाँ तो इसमें जैसे web enter कर रहे हैं that means from web formation
एक नीचे हॉट सिलेंडर का यूज करते हैं, ऊपर एम्बॉस सिलेंडर का यूज करते हैं। तो उसमें जैसे टेम्परेचर रेज करेंगे, टेम्परेचर रेज करने के बाद क्रिस्टलाइन रीजन पे पहुंचने, मेल्टिंग टेम्परेचर पे पहुंचने के बाद फाइबर्स आपस में स्टिक कर जाएंगे और वो फिर ज्वाइंट हो जाते हैं। उसके बाद उसकी कूलिंग कर दी जाएगी, कूलिंग करने के बाद उसका वाइंड अप कर दिया जाएगा। सो ये कुछ फाइबर्स हैं, उसके टेम्परेचर्स हैं जो कि नॉर्मली इसी टेम्परेचर पे उसको बॉन्डिंग होती है, लाइक पॉलिस्टर, पॉलीथाइलिन, इस तरीके के जो फाइबर्स होते हैं सिंथेटिक फाइबर्स, उसको मेल्ट करके ज्वाइन कर दिया जाता है। देन फिनिशिंग, यस सर, फिनिशिंग में मोस्टली दो फिनिश यूज करते हैं, एक ड्राई फिनिश और एक वेट फिनिश। ड्राई फिनिशिंग में जैसे श्रिंकेज, क्रिपिंग, कार्बिंग, कैलेंडरिंग, परफोरेटिंग, तो ये कुछ फिनिशेस हैं जो कि फाइबर में एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग दिए जाते हैं फैब्रिक्स में। वेट फिनिशिंग में वॉशिंग है, डाइंग है, प्रिंटिंग है, कोटिंग है, अगेन कुछ साथ में एक लेमिनेटिंग फिनिश भी दिया जाता है कि एक सरफेस के ऊपर दूसरा सरफेस, फैब्रिक के ऊपर एक सरफेस डाल दिया, जैसे वो वाटर प्रूफिंग के लिए या फिर सॉइल प्रूफिंग के लिए इस तरीके से एलिमिनेशन कर देते हैं। तो वो सारे कुछ फिनिशेस यूज कर सकते हैं हम नॉन ओवन के केस में। नाउ लास्ट एप्लीकेशन, एप्लीकेशन, सो देयर आर लॉट्स ऑफ एप्लीकेशन ऑफ नॉन ओवन, लाइक डिस्पोजिबल नैपी, सैनिटरी नैपकिंस, हाउस होल्ड एंड पर्सनल वाइप्स। तो इसको हम बहुत जगह, कहीं ऑटोमोबाइल सेक्टर में यूज़ कर सकते हैं, इसका फिल्ट्रेशन में यूज़ किया जा सकता है, एनवलप फॉर्मेशन में यूज़ कर सकते हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर में इसका यूज़ किया जा सकता है, हाउस होल्ड में यूज़ कर सकते हैं, इवन जियो टेक्सटाइल्स में इसका यूज होता है जो टेक्निकल टेक्सटाइल्स में यूज होता है, मेडिकल टेक्सटाइल में नॉन ओवन का बहुत यूज हो रहा है आज के समय में, ठीक है। इवन अभी जो हमारा COVID-19 इस केस में जो मास्क बन रहा है उसमें भी नॉन ओवन का बहुत यूज किया जा रहा है, हो रहा है, ठीक है। तो इसके ये सारे एप्लीकेशंस हैं। सो लास्ट कंक्लूजन, एज कंक्लूजन देयर इज लॉट ऑफ डेवलपमेंट इन नॉन ओवन एरिया। फॉर एग्जांपल इज एन इनोवेशन अबाउट द एडिटिव फ्रॉम मिनरल सोर्सेज दैट विल बी अप्लाइड टू द नॉन ओवन प्रोडक्शन। There is a need for more study on the economic factor related to the manufacture of non-oven, and regarding increased use of non-oven, it seems that prospects are quite positive, especially in their expand use in the disposable and feasible technical market segment. Okay, thank you. Okay, thank you, sir.